नमस्कार। क्या आपको खांसी, सांस में तकलीफ और सीने में जकड़न बार बार हो रही है? तो रुकिए, ये हो सकता है अस्थमा, ब्रोंकाइटिस या फिर पुरानी खांसी का संकेत। केबीएस हर्बल आयुर्वेदा लाया है एलेक्टन जेल, जो कि 100% आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बना है। इसमें चित्रक, गिलोय, आंवला और हरड़ जैसी अनेक जड़ी बूटियां हैं, जो फेफड़ों को आराम देती है और सांस लेने में आसानी बनाती है। ये तेज असर बिना साइड इफेक्ट और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके लिए सुरक्षित है। तो खांसी और सांस की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अभी ऑर्डर कीजिए केबीएस हर्बल का एलेक्टन जेल।